आज आप जानोगे कि ये पक्षी कितने खतरनाक होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आसमान के असली राजा ईगल की। यह अपने 7 फुट लंबे पंखों और 320 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से शिकार पर ऐसा झपट्टा मारता है कि बचना लगभग असंभव हो जाता है। इसका पंजा इतना ताकतवर होता है कि हिरण जैसे बड़े जानवरों को भी उठा ले जाता है। मछलियां, खरगोश, सांप, हिरण के बच्चे और लोमड़ी का शिकार करना तो इसके लिए आम बात है। दूसरे नंबर पर आता है मासूम दिखने वाला पेलिकन, जो अपनी लंबी चोंच और गले में लटकती थैली के लिए फेमस है। लेकिन इसकी इस थैली में मासूमियत नहीं बल्कि खतरनाक इरादे छिपे होते हैं, क्योंकि यह अपनी थैली में मछलियां, छोटे पक्षी और यहाँ तक कि मगरमच्छ के बच्चे तक को ठूंस ठूंस कर खा जाता है। और अगर गुस्से में आ जाए तो आपको भी इसमें फिट करने की कोशिश कर सकता है।